तो हेलो गाइस, आज फिर निकले मॉर्निंग वॉक पर और सामने आया मेरे कुत्ता जो मेरे पीछे ही पड़ गया। काफ़ी दूर तक मेरे साथ चला। मुझे डर भी लगा कभी ये कुत्ता काट ना ले, क्योंकि पहले भी मुझे कुत्ते ने काट लिया था। उसके बाद आगे गए तो आगे सुनी गई मुझे कुछ भयानक आवाज़ें जो आप सुन सकते हो। ये देखिए ये आवाज़ें कैसे थी। जो सुबह सुबह 4:30 का टाइम था, 4:30 या 5:10 में शायद टाइम था, इतना ही टाइम था। तो ये सुने भयानक आवाज़ें और ये आवाज़ें आप सुन सकते हैं। फिर मैं थोड़ा आगे निकल गया, 1 किलोमीटर और हमने शुरू किया एक्सरसाइज। और दक्ष कर रहा है मुझे कुछ कमेंट। और ये देखिए हमने शुरू किया एक्सरसाइज। और सबसे पहले हमने शुरू किया गर्दन की एक्सरसाइज, जिससे गर्दन फिट रहती है। आप भी ये कर सकते हो। ये मैं काफ़ी सालों से कर रहा हूँ। ये आपको मैंने वीडियो थोड़ी स्पीड करी हुई है, इसलिए आपको ऐसा दिख रहा है, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी है तो इसलिए मैंने इसको थोड़ा स्पीड कर दिया। तो आप देखिए उसके बाद हमने की बाजू की एक्सरसाइज, क्योंकि ऊपर से नीचे आराम से एक्सरसाइज करनी चाहिए। ये वार्म अप एक्सरसाइज हैं जिससे हमारी बॉडी फिट रहती है और हम तंदुरुस्त रहते हैं। पूरा दिन आपका फिट रहता है, पूरा दिन आपको तंदुरुस्ती महसूस होती है। ये ऐसी एक्सरसाइज हैं। ये हमेशा मैं तकरीबन जब भी जिम लगने से पहले या वैसे नॉर्मली मैं ये एक्सरसाइज करता रहता हूँ, जिससे कि मेरा शरीर थोड़ा फिट रहता है। मॉर्निंग वॉक की बहुत पुरानी आदत है। तो आप देख सकते हैं ये एक्सरसाइज हमने कम से कम आधा घंटे तक की, जिससे सबको जो तकरीबन एक्सरसाइज है जिससे शरीर बिल्कुल हेल्दी और फिट रहता है। तो आप देख सकते हैं हम एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो आप भी ऐसे ही मॉर्निंग वॉक पर सुबह आकर ये एक्सरसाइजें कर सकते हैं और ये एक्सरसाइज करिए। आप सोचते होंगे कुछ भी, लेकिन मैंने आज तक कभी भी कोई बीमारी या कुछ भी हुआ है तो मैंने तकरीबन इसी तरह अपने आप को फिट किया है। डॉक्टर के बजाय मैं ज़्यादा सैर सपाटा और एक्सरसाइज करने बिलीव करता हूँ, क्योंकि तकरीबन बीमारियाँ हमारी एक्सरसाइज से ठीक हो जाती हैं। तो इसीलिए एक्सरसाइज करनी बहुत ज़रूरी है। मैं हर बार आपको ये समझाता हूँ कि शरीर को फिट रखने के लिए भाई थोड़ा घूमो, 1 घंटा 1.5 घंटा, लेकिन सुबह ज़रूर अपने आप को अपनी मर्ज़ी का कुछ भी करो। आप फिट रहोगे, तंदुरुस्त रहोगे। तो एक्सरसाइज ज़रूर करें। अब ये मेरे साथ एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो अगर अकेला बंदा ना हो तो भी मैं अकेला भी कर सकता हूँ वैसे, लेकिन अगर साथ मिल जाए तो थोड़ा हौसला हो जाता है और एक्सरसाइज करने में मज़ा आ जाता है। ये पड़ोस के मेरे ही बच्चे हैं, तो हमें एक्सरसाइज करने में बड़ा मज़ा आया। उसके बाद हमने खूब एक्सरसाइज की। तो एक्सरसाइज करने में गाइस हमें बहुत मज़ा आया, आप देख सकते हैं। तो आपको इसीलिए कहता हूँ कि सुबह तो करनी चाहिए आपको एक्सरसाइज। तो भाई आज के ज़माने में जितनी स्पीड और जितनी ज़िंदगी फास्ट है, तो एक्सरसाइज करनी बहुत। ये जो वीडियो मैं डालता हूँ, इन वीडियो को डालने का मेरा मोटिवेशन यही होता है। मोटिवेशन यही है कि आप लोग भी एक्सरसाइज करिए और अपनी बॉडी को फिट रखिए। आप कुछ भी करो, दिन में कोई भी काम करो तो शरीर में एक फुर्ती रहती है और अपने अंदर एक एनर्जी रहती है। पुशअप वगैरह करने से, सब कुछ करने से बॉडी बड़ा फिट महसूस होती है। हम कुछ भी करते हैं तो हमारे अंदर कॉन्फिडेंस, एक अलग लेवल का कॉन्फिडेंस आ जाता है। वो कॉन्फिडेंस ऐसा होता है कि हमें कुछ भी करने में दिक्कत नहीं होती है। हमें जो भी करते हैं तो हमें अच्छा लगता है, दिल लगाकर और दिमाग से पूरा करते हैं। थोड़ी थोड़ी कीजिए, बेशक ज़रूरी नहीं है कि आपको आधा किलोमीटर, धीरे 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 स्पीड बन जाती है। तो मैंने भी, मेरी वीडियो पिछली देख सकते हो, मैंने शुरू से पहले घूमने की वॉक की है। वॉक करने के बाद मैंने शुरुआत की धीरे धीरे, और अब मेरी स्टैमिना धीरे धीरे बढ़ रही है, क्योंकि हर चीज़ को धीरे धीरे हम कर सकते हैं, एकदम से स्टैमिना नहीं बढ़ती है। तो हमें एक्सरसाइज करती रहनी चाहिए। तो आप लोगों से यही कहूँगा
अगर मेरा चैनल अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पे कमेंट ज़रूर करें, मुझे बताएं अगर आपको कोई भी किसी भी तरह की